में जो भांजी और मामा का रिलेशन होता है उसको भी बहुत अहमियत दिया गया है। स्पेशली मामा और भांजी के रिलेशन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आज जो मुकु जा रही है वो उसी चीज़ के लिए जा रही है जहाँ पे मामा और भांजी का ही मेन रोल रहने वाला। जी हाँ दोस्तों, हमारे पास समय की कमी थी। मुकु 11 महीने के लास्ट स्टेज में अभी चल रही है, तो हमने रातों रात पंडित जी से बात किया, पंडित जी से शुभ मुहूर्त को धार्य किया और हम अगले ही दिन सुबह मामा घर के लिए निकल पड़े। रास्ते में गाड़ी का पेट्रोल कम था तो हम पेट्रोल पंप से पेट्रोल भी भराए, टायर की हवा भी चेक करवाई। उसके बाद दोस्तों हम लोग तोबंगा पहुंच गए। जैसे ही तोबंगा पहुंचे उसके बाद हम